तो ये इंजेक्टर जो हमने क्लीन कराया था दोनों, ये चला नहीं। तो अभी क्या, इसको रिटर्न में खोल रहे, दूसरा एक सेकेंड हैंड में लेके आए हम लोग, डाल रहे। तो नया काफ़ी कॉस्टली, काफ़ी महंगा है। तो सेकेंड हैंड ये है, रनिंग गाड़ी का है। तो ये दो हम इसमें इंस्टॉल कर रहे हैं। ये प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं हुआ, अपना सेम प्रॉब्लम दिखा रहा था। और इंजेक्टर वाला बोल भी रहा था कि सर्विस कर दिया, वो चला तो ठीक है, तो फिर दूसरा ही डालना पड़ेगा। तो नहीं चला ये, तो अभी हमें दूसरा इंस्टॉल कर रहे हैं ये तो। इसको फिटिंग करके देखते क्या है। ये सेकेंड हैंड इंजेक्टर है ये। खोलो इसको, क्योंकि ये बनता नहीं है इसका इंजेक्टर, रिपेयर होता नहीं। बार ख़राब हो गया तो आपको डालना ही पड़ता है। ऐसा बन गया तो ठीक है, तो सर्विस करके हो गया तो ठीक, नहीं तो होता नहीं है, चलता नहीं है। ख़राब हो गया तो सिर्फ तुमको चेंज ही करना पड़ेगा। ये ये रैपिड हो गया, विंटो हो गया, सब में यही प्रॉब्लम है। इंजेक्टर का प्रॉब्लम आया तो चेंज ही करना पड़ता है। हुआ तो ठीक। ये रहा गाड़ी का इंजेक्टर, और ये अपना दूसरा है जो भी इसमें इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। तो ब्रेकेट निकालो उसका, गर्म है ना। तो ये इसका इंजेक्टर हमने इसमें इंस्टॉल कर दिया। इसको अभी मैचिंग करना पड़ेगा अपने को स्कैनर से, वो कर देंगे अभी। और इसका ये पुराना इंजेक्टर है जो हमने क्लीन कराया था, बट चला नहीं। लगा। तो ये अपना इंजेक्टर फिटिंग हो गया है। टाइट करो बस। अब वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है, कंटिन्यू करेगा तो। हो गया ना सर, ये भी सब लगा है ना। लगाओ, सुपर टर्बो चार्जर। चलो ठीक है। तो इग्निशन ऑन करो, ऑन ऑफ करो 2 बार। ये इसका पुराना इंजेक्टर इधर आया, करो 2-3 बार करो। मारो सेल्फ, मारो। बस रुको रुको। ये लीकेज हो रहा है। हाँ, इधर पाइप लीकेज है, ये उधर गया पानी तो सब तरह का। इधर से डीजल लीकेज है, पाइप लोगो जल का। ये पाइप मारो अभी, मारो सेल्फ। ये हल्का लीकेज है, बस अंदर रेस मत कर। ये सब गाड़ी में क्या है ना, ईयर नहीं निकालना रहता है। ईयर नहीं निकालोगे तो भी स्टार्ट हो जाएगा। इग्निशन 2-3 बार ऑन ऑफ करो, लंबा सेल मारो, गाड़ी स्टार्ट हो जाता है। तो इसमें देख सकते हो, इसमें ये इंजेक्टर का प्रॉब्लम था जो हमने रिपेयर करने के लिए दिया था, बट वो चला नहीं। तो हमने दूसरा इंजेक्टर डाला। इसका पुराना इंजेक्टर इधर पड़ा हुआ है, देख सकते हो। ये गाड़ी अपना एकदम परफेक्ट हो गया अभी। हल्का रेस दो, और स्कैनर में भी कोई फॉल्ट कोड नहीं आ रहा था। तो शॉर्ट रहेगा तो ही फॉल्ट कोड दिखाएगा। और थोड़ा रेस दो, थोड़ा और रेस दो, एक्सीलेटर करो, बस छोड़ो। देख सकते हो एकदम परफेक्ट हो गया गाड़ी अभी ये। इससे गियर में भी आवाज़ आ रहा है, ट्राइबल अच्छा घर आवाज़ मार रहा है। हाँ हाँ, बंद करके चालू करो वापस, बरोबर है। एक बार और बंद करके चालू करो। बरोबर है, एकदम परफेक्ट हो गया। तो इसमें इंजेक्टर का इशू था और कुछ नहीं था। इंजेक्टर शॉर्ट भी नहीं अपना, सेंसर हो के इसके अंदर प्रॉब्लम है। तो
क्लीन कराया, उसने बोला लेके जो चला तो ठीक है तो आपको चेंज ही करना पड़ेगा। तो हमने सेकेंड हैंड परचेस किया था, नया काफ़ी कॉस्टली था इसके लिए। देख सकते हो भाई इसमें क्या प्रॉब्लम था, अभी सॉल्व हो गया। चलो स्कैनर लगाओ, इसका फॉल्ट कोड उड़ा देता हूँ। ये अपना गाड़ी एकदम ओके हो गया है अभी। और इसका ये फ़िल्टर भी काफ़ी चौका था, जो कि दिखाया था आपको वीडियो में, देख सकते हो आगे कितना चौका था। इसके कारण अपना इंजेक्टर जो है ना ख़राब हुआ है। क्या ये गाड़ी का ना टाइम टू टाइम सर्विस लगता नहीं होता है, क्योंकि इसका डीजल फिल्टर काफ़ी पुराना था। तो डीजल फिल्टर भी हमने चेंज कर दिया, इंजेक्टर भी दूसरा डाल दिया सेकेंड हैंड में। तो ये गाड़ी एकदम परफेक्ट हो गया। और विंटो रैपिड में प्रॉब्लम है इंजेक्टर का, रिपेयर होकर चलता नहीं जल्दी, इसको चेंज ही करना पड़ता है। चल गया तो ऐसा ठीक है, तो फिर चेंज ही करो, और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है।